हेलो फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ पर आपसे कनिष्ठ सहायक की टाइपिंग के बारे में बात करने आई हूँ। मेरी टाइपिंग थी 29 अगस्त को और मेरी टाइपिंग सेकंड मीटिंग में थी 11 बजे से। वहाँ ये है कि आपको 2-2 मिनट के 3 डेमो हिंदी में मिल रहे हैं, 2-2 मिनट के 3 डेमो आपको इंग्लिश में मिल रहे हैं। हिंदी का टेस्ट देना, टाइपिंग देना नेसेसरी है, उसको क्वालिफाई करना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन वहाँ कोई ऐसा प्रेशर नहीं है कि आप मतलब नहीं होगे क्वालिफाई हो जाएंगे सब। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मैंने वहाँ ऐसे बच्चे देखे हैं जिनकी टाइपिंग स्पीड 34 थी लेकिन वो क्वालिफाई ही नहीं हुए हैं, क्योंकि उन्होंने वहाँ पर उन्हें समझ नहीं आया कि कैसे करें टाइपिंग। मतलब उन्हें आती है लेकिन वो घबरा गए बहुत ज़्यादा। और ऐसे ही बच्चे थे जिनकी स्पीड नहीं थी लेकिन वो क्वालिफाई हो गए हैं। तो मेरा हिंदी और इंग्लिश दोनों क्वालिफाई हो गया। बाकी आपका मन है कि अगर आपको इंग्लिश की टाइपिंग देनी है ओके, अगर नहीं देनी है तो भी ओके, उसमें कोई वो नहीं है। लेकिन अगर आप हिंदी में पहले, क्योंकि हिंदी की टाइपिंग हो रही है और आप हिंदी में डिस्क्वालीफाई होते हो तो आप इंग्लिश का भी नहीं दे पाओगे। और बाकी अगर आपको कोई भी क्वेश्चन करना है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करूँगी। 10 मिनट में टाइपिंग बहुत ईजिली हो जाएगी, बस आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। बाकी वहाँ जो क्रॉस आएगा, मेरा जो गड़बड़ हुआ है वो आया क्रॉस में। तो आपको मैं ये जरूर कहना चाहूँगी कि अगर क्रॉस बनते जा रहे हैं तो आपको स्पेस करके पहले क्रॉस को मिटाना है, क्योंकि अगर आप स्पेस करके बैक स्पेस करके अगर आप वो नहीं हटाते हैं, अगर आप क्रॉस अपने बैक स्पेस करके नहीं हटाते हैं तो आपकी वो काउंटिंग मतलब गिनी जाएंगी कि आपने कितने बार क्रॉस आया। अगर सपोज आपका कोई शब्द लिखते हुए 10 बार क्रॉस आ गया तो 10 आपकी मिस्टेक मानी जाएंगी। और ज़्यादा ऑल्ट कीज नहीं आ रही हैं लेकिन ब्रैकेट आ रहे हैं। ब्रैकेट के अलावा आपका राष्ट्र ट्र में जो र होता है 0170 वाला कोड वो आएगा। बाकी तो बस ऑल द बेस्ट मैं आपको ये कह सकती हूँ। बाकी कोई भी क्वेश्चन करना है आप मेरे से पूछ सकते हैं। और अगर आपको पीसीएस का या यूपीएससी का भी कुछ पूछना है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, क्योंकि कनिष्ठ सहायक मैंने सिर्फ ऐसे ही पेपर दिया था। मुझे भी नहीं पता चला कि उसमें नाम कैसे आ गया, लेकिन मेरे पीसीएस के पेपर दोनों प्री क्वालिफाई हैं। तो आपको कुछ भी पूछना है आप मुझसे पूछ सकते हैं। और यूपीएससी का अटेम्प्ट मैं नेक्स्ट ईयर दूंगी, इस ईयर नहीं, क्योंकि इस बार मैं अपने मेंस पे फोकस कर रही हूँ। थैंक यू गाइज़।